हसो, अल्लाह ने ईमान की शर्त भी नहीं लगाई दुआ की कबूलियत के लिए। अल्लाह कह रहा बता दो इन सबको कि जब तक तेरी ग़ुलामी कदम नहीं भरेंगे मैं इनकी शक्ल भी नहीं देखूंगा। सिर्फ डॉक्टरी ही ज़िंदगी की मेराज नहीं है, और भी दुख हैं ज़माने में मोहब्बत के सिवा, राहतें और भी हैं वसल की राहत के सिवा। दिल दरिया समंदरों डूघे कौन दिलां दिया जाने हो, विच्चे बेड़े विच्चे झेड़े विच्चे वंज मुहाने हो। तुम्हारे अंदर सारा सामान है। मेरा रब कहता है कुर्बान जाऊं, ज़रा गौर करना। आप कहते हैं जी हम तो गुनहगार लोग हैं, हमारी तो सुनता नहीं। और मैं कुर्बान जो, मेरा अल्लाह कहता है अम्मै युजीब